आपका नाम झलक तमंग। हाँ सर। आप आसम से आए हैं। हाँ सर। तो आपको हमारे पास ट्रीटमेंट कितने दिन लिया आपने? 3 दिन, आज तीसरा दिन लगा। तीसरा दिन। तो 3 दिन पहले क्या दिक्कत थी आपको, क्या क्या प्रॉब्लम आप लेकर आए थे हमारे पास? सर मेरा घुटने का नी पेन, हाँ। बैक पेन जी। और ये गैस्ट्रिक, थायराइड, अच्छा, ये अच्छा। सब था सर। अब कैसा लग रहा है आपको 3 अभी डेज अब? जो उंगली में शून्यपन था हाँ हाँ वो काफ़ी मतलब खुल गया अभी, खुल गया हल्का है। हल्का हल्का हो रखा है। और अभी मैं बैक- झुक पाता हूँ हाँ हाँ। और सो पाता हूँ आराम एक बार झुक के दिखाइए, एक बार, एक बार आगे की तरफ चल, आगे चल के दिखाइए। काफ़ी रिलैक्स है सर। काफी रिलैक्स है। आपको यहाँ पे आना बेकार तो नहीं हुआ आपका? ना ना सर। ठीक है। और आपकी वाइफ ने भी, वाइफ है ना? हाँ, तो वाइफ। वाइफ ने भी ट्रीटमेंट लिया सरिता जी। आपको जो है सर्वाइकल और बैक पेन की दिक्कत थी और सुनपन भी था पैर में। जी। तो आपने हमारे पास ट्रीटमेंट लिया। आपको 4 साल से दिक्कत थी जी। और आपको कितने साल से दिक्कत थी? 1.5 साल से। अच्छा। 1.5 साल से। तो आपने हमारे पास ट्रीटमेंट लिया, आपको कैसा लगा? अभी बहुत हल्का लगा इसे। बहुत हल्का लगा। हाँ। और आपने भी 3 डेज ट्रीटमेंट लिया कंटिन्यू। जी, तो जी, आप भी जरा चल के दिखाइए जरा, कैसा फील हो रहा है आपको? बहुत हल्का लगा। बहुत हल्का लग रहा है। तो जो लोग इस परेशानी से परेशान हैं, या वो जो लोग इस यंगर्स हैं, जो लोग अभी बीमारी बनी है, हल्का हल्का कमर में दर्द है, तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? क्या वो ऑपरेशन कराने की उन्हें ज़रूरत है या नहीं? नहीं नहीं, किसी का भी ये बीमार है तो यहाँ आइए जी। आप लोग, उधर जी। सर का पास आइए और ठीक हो जाएगा। जैसे मेरा था अभी ठीक हो चुका है। तो आप क्या कहना चाहेंगे? तो मैं यही बताना चाहता हूँ कि जिसका भी ये प्रॉब्लम होता है, नी पेन, बैक पेन और गैस्ट्रिक, थायराइड, ये सब जो है हॉस्पिटल का जो ऑपरेशन का उससे बच के यहाँ आने से ज़्यादा लाभदायक है। तो सब ऐसे ही हमेशा खुश रहेंगे, ऐसे ही रहेंगे, और जो चीज़ हम बताएंगे वो आप करिएगा और आपका अच्छा रिजल्ट आएगा। जो भी आपका इतना अच्छा रिजल्ट और अच्छा, इससे अच्छा रिजल्ट बनेगा जो हम चीज़ें बताएंगे आपको। ठीक है जी।